अक्सर लड़कियों को पता भी नहीं चलता और हेयर फॉल इतना बढ़ जाता है कि बाल्ड स्पॉट्स, थिन हेयर और रिसीडिंग हेयर लाइन छुपाने से भी नहीं छुपती। इसीलिए अगर हेयर फॉल को पहले या दूसरे स्टेज में रोक ले तो इन चीजों से बचा जा सकता है। मगर कैसे? HS ब्यूटी हेयर ग्रोथ ऑयल, इसका फॉर्मूला हमने ऐसे 7 इंग्रेडिएंट से मिलकर बनाया है जो कि आपके हेयर फॉल को पहले ही स्टेजेस में रोक देता है, क्योंकि ये तेल आपके बालों को अंदर से नरिश करता है, जिसकी वजह से आपके हेयर फॉलिकल्स टाइट हो जाते हैं और आपका हेयर फॉल 70 से 80% तक रिड्यूस हो जाता है। प्लस इट क्लीन्स योर स्कैल्प फ्रॉम ऑल द डैमेज एंड इम्प्योरिटीज, जिससे आपकी न्यू हेयर ग्रोथ प्रोड्यूस होती है और आपके बालों में वॉल्यूम ऐड होता है। यहाँ तक कि आपके रूखे सूखे बालों में भी एक नई जान आ जाती है। लेकिन अगर आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट चाहिए देन इसको 2 से 3 बार अच्छे से अपने बालों में लगाएं, देन वॉश इट विद ऑनियन एंड जिंजर शैम्पू। लिटरली यू विल बी अमेज्ड बाय द रिजल्ट्स, जस्ट लाइक दैट। So place your order right now and get rid of your hair fall as soon as possible.